नाम बोला बड़े साहब उमर साहब पटेल छोला सिद्धेश्वर पेट मुला बाबा टेगड़ी क्या आपके साथ मैं कल मैं और हमारा भतीजे गुलबर्गा वली में को जा रहे थे चार बजे उद्यान का टाइमिंग था वो गाड़ी से गुलबर्गा जा रहे थे गुलबर्गा जाते टेमिंग स्टेशन पर मेरे को इकोन ऐसी हज़ार रुपये का घटना हुआ यानी स्टेशन में ट्रेन में चढ़ते वक्त हुआ ये ट्रेन में चढ़ते वक्त हुआ ट्रेन में चढ़ा कैसा कर को फिर अंदर जाकर दो तीन मिनट के बाद चीज़ देखे तो पैसे गए मेरे फिर मैं हाँ इकोन से हजार फिर मैं हमारे छोरा हमारे भाई का बड़ा बेटा था हमारा भतीजा मेरे साथ था दो भतीजे थे उनको बोला अरे कहीं पैसे गए थे मेरे पैसे गए पैसे गए करके मैं देखा तो जो सब इधर ये करे परेशान फिर ऐसे आगे वैसे चलते चलते दुधनी तक गए दुधनी को नज़ीक नहीं जाने के बाद वो हमारे बड़े छोरों को हमारा बड़ा बेटा ये फ़ोन करे अरे चाचा के पैसे गए ऐसा था पॉकेट मारे कर कहाँ का है दुदनी नजीक नहीं जा रहे दुदनी सी वापस सौ बोले कर दुदनी सी वापिस हो बोलने से हम दोबारा वो गाड़ी छोड़ के सामने गाड़ी है विशाखापट्टन गाड़ी है कौन सी तो गाड़ी है वो गाड़ी को रुका कर शोलापुर को आए शोलापुर को आने के बाद शोलापुर के सामने लोहा मार्ग पुलिस स्टेशन है उसके अंदर जाकर पूरी पूरी सी कंप्लीट दे चुके हैं हमें एकोड़ ऐसी हज़ार रुपये है कहाँ जा रहे थे आग? गुलबर्गा गुल जा रहे थे कितने चार जने थे इक्को नहीं छह पा थे हाँ किसे में, हा? में चढ़ते हुए तो पैसे थे ट्रेन में चढ़ते हुए तो देखा तो मैं पैसे थे तो अंदर टेसे ट्रेन में जाकर देखा तो दो तीन मिनट में पैसे गड़ा नहीं थे मेरे पास यानी स्टेशन में चढ़ते वक्त पैसे गए सीसीटीवी सी टी वी सी सी टी वी नहीं आती वहाँ बाद में आकर देखिए पुलिस स्टेशन में भी जाए देखिए वहाँ पर सी सी टी वी नहीं है बोले लास्ट को हमें पीछे के बोगे में चढ़ रहे थे हाँ पुलिस कम्प्लेट ली ना क्या तो वो पैसे कैसा गए कहाँ से गए कितने गए ऐसा सब पूछे है वहाँ पर पूरा पूरा पुलिस कम्प्लेट दी है मेरे को मांग हमारा जो गए पैसे हमको दोबारा मिला मिलना इतना से हमारी उम्मीद है पुलिस तपास करके पैसे मिला इतनी से हमारी उम्मीद है हाँ मी कयुम पटेल बोलतो आहे माझे चुलत्याबरोबर मी गुलबर्गेला जात होतो त्या चुलत्याचे खिशात जे आहे एकोणऐंशी हजार रुपये होते आणि ज्यावेळी उद्यान एक्सप्रेसमध्ये आम्ही जाताना गर्दी फार होती भीड होती पॅसेंजर ढकलक ढकली करत होते त्यांनी चढायच्या आधी त्यांचे खिशात पैसे होते एकोणऐंशी हजार रुपये मग ते वर गेल्यावर त्या गाडीत गेल्यावर त्यांना कळालं की गाडी सुटली होती प्लेटफॉर्म सोडून मग त्यांना कळालं की पैसे नाही आहे माझ्या खिशात मग तिथं रोहारोड झाली मग तसंच गाडी फास्ट होती आम्ही दुधनीपर्यंत गेला दुधनीनंतर आम्ही आमच्या भावाचा फोन आला की बाबा तुम्ही दुधनीवरनं परत या आपण इथं लोहामार्ग इथं आपण कम्प्लेंट करू त्या हिशोबाने आम्ही परत आले परत आल्यावर आम्ही <coughs> लोहामार्ग पोलीस चौकीला गेला तिथं गेल्यावर कंप्लेंट दिले आणि हे तिथं गेल्यावर तिथला डिपार्टमेंट म्हणला की काय फुटेज असला तर आम्ही बघू मग आम्ही परत प्लॅटफॉर्मवर गेला तिथं गेल्यावर तिथं सी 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 टी व्ही कॅमेरा नाही आहे हे जे आहे सी सी टी व्ही कॅमेरा असायला पाहिजे होता आज एवढी मोठी घटना आमच्याबरोबर घडली नसती जे कोणी चोरलं आहे कोण कटलर आहे कोण चोरला आहे ते आता आम्हाला तर माहीत नाही आम्हाला विनंती करायचं आहे की लोहा पोलिसला आमची विनंती आहे की आमचे जे बी काय आमचं एकोणऐंशी हजार रुपये गेलेले आहे ते आम्हाला परत मिळवून द्यावा आमची कळकळीची विनंती आहे त्यांना आमच्या जनसेवा चॅनलला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा